भाई मेरे जब 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे हुए थे ना, तो मैंने सोचा था कि मेरे पास अंधा पैसा आएगा। एक वीडियो अपलोड सीधा 5,000 रुपए बैंक में। सोचा था घर के कोने कोने में पैसा पड़ा हुआ रहेगा। पैसे में इतना डूब जाऊंगा कि जब घर से बाहर निकलूंगा ना, तो जेब से पैसों की बारिश हो रही होगी। ऐसा सही में हो रहा है, लेकिन नकली नोटों के साथ। रियल में मेरे 2 लाख सब्सक्राइबर हो गए, लेकिन अभी तक कोई ढंग का ब्रांड कोलैब नहीं आया। सो क्या ही किया जा सकता है, थक हार के मैं फिर से लग जाता हूँ मेरे छोटे से फैमिली के न्यू मेंबर के साथ खेलने में। तो यह है मिस्टर चौको, जिसका एज है अभी लगभग 30 दिन के करीब, और इसका अभी बस 2 ही काम है, खाना खाना और पोटी करना, खाना खाना और पोटी करना। और दोस्तों कुछ ही दिनों में मिस्टर चौको का ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाला है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना मिस्टर चौको का ट्रेनिंग देखने के लिए।